दोस्तों नमस्कार। माई सेल्फ जय सिंह सासाराम बिहार और आप सभी लोगों का वेल लाइफ चैनल में हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अपने वेल लाइफ कंपनी के कुछ औषधि के बारे में। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमारी जो कंपनी है वे स्वस्थ भारत पर काम करती है, बेरोजगारी और बीमारी मुक्त भारत पर काम करती है। तो आज हम अपने वेल लाइफ कंपनी के कुछ औषधि के बारे में बात करेंगे और यदि स्वस्थ भारत का मिशन हमारे कंपनी का है तो आप भी हमारे कंपनी का हिस्सा बने और स्वस्थ भारत के निर्माण में आप अपना सहयोग करें। दोस्तों यदि आप स्वस्थ हैं, हम स्वस्थ हैं, तो सारा दुनिया का सारा सुख जो है हम लोगों के पास है। यदि हम स्वस्थ नहीं हैं तो दुनिया का सारा कुछ बेकार है। तो स्वस्थ रहने के लिए, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि जो मौसम है, इस मौसम में सर्दी और गर्मी का प्रभाव होता है और प्रभाव पड़ रहा है, जिसके चलते अभी ठंड और गर्मी से लोग परेशान हैं और इस समय बहुत सारे लोग बीमार पड़ रहे हैं। तो सर्दी खांसी जुखाम सारे लोग परेशान हैं। तो इससे बचने के लिए आप बचें, इसके लिए हमारी कंपनी का एक प्रोडक्ट है, एक औषधि है, जैसा कि आप देख रहे हैं, जिसका नाम है कफ केयर। कफ केयर सिरप है जो कि सूखा खांसी, बलगम खांसी, सभी तरह के खांसी में काम करता है। तो इसका सेवन आप करें, इसका ज़बरदस्त रिजल्ट है, बहुत बढ़िया परिणाम है सर। तो आप लोग इसे लें। इसे बूढ़ा, जवान और बच्चा सभी को दिया जा सकता है। इसका बहुत बढ़िया रिजल्ट है। तो यदि स्वस्थ रहना है, सर्दी जुखाम खांसी से बचना है, तो इस प्रोडक्ट का सेवन करें और बीमारी से बचें। तो हमें आशा है कि स्वस्थ भारत के निर्माण में हमारे कंपनी के साथ आप होंगे और इसके प्रोडक्ट का सेवन करेंगे। यदि आप स्वस्थ हैं तो इसका कोई ज़रूरत नहीं है, इसे आप मत लीजिए। लेकिन जैसे ही आपको लगे कि अब हमें खांसी होने वाली है, तो उस स्थिति में आप इसे लें। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, इसका कोई नुकसान नहीं है। तो हम आशा करते हैं कि स्वस्थ भारत के निर्माण में आप इस प्रोडक्ट को ज़रूर लेंगे। जय वेल लाइफ, जय भारत।